दो अभी। अच्छा कितना वेळ वाजता ठीक डाल दो 2 किलो तक। ये तो ले लेंगे फिलहाल। और कुछ चावल का माल और खाना थोड़ा और होना तुम्हारे भी है। कलर डाल दिया, मिला दो उसको। राइट जो गए थे वो 50 किलो आया था एक एक टोकरे में। वहाँ लिख गए थे ना अपन शादनगर में शायद 3 टोकरों में 1.5 कुंटल चावल आ गया। और जावेद बता नहीं पानी आ गया। अरे भाई मैं भरा ले तो वही आधा था कहीं भाई मारो हटलाइन किस में थोड़ा अच्छा देना पड़ता ऊपर फेंकेगा आधा ही हो बगल को आधी आधी लियो बस इतना बस है ओ भाई चला लेते हैं ना हां दे दो तीनों को 3। मला सिलेंडर पडतो ठीक आहे डब्बी नहीं होते तो एक्स्ट्रा तो चीना ला कल यही हंडी में डाला हाँ
పెద్ద వస్తు చూస్తుంది దాని గురించేనా ఏంటంటే పైకి నీకు అన్నం ఉంటుంది సైడ్లో లక్ష్మం అవుతుంది ఇంకా రాలే కాదు ఉండడానికి ఇది కానీ रेगुलर पाहिजे अरे भावचा मला भवाने में पढ़ा देना हाँ ना हाँ अभी तो नहीं है तेल छोड़ जबरदस्त है चावल में उतना नहीं दिखाते हो सर तो ओरिजिनल नहीं होता ఫస్ట్ రైస్ చెక్ చేసుకున్నాను అన్ని సైడ్లు చూసుకుంటున్నారు डाल दिया बस में पलटा दिया ना अरे यार वैसा ढकलना अंगार पे राइट बस बोटियां बता दो चले कढ़ाई खा के ले जाओ हाँ बोलिए कढ़ाई खा के ला ऐसा ना मैं निकाल लेता मैं निकाल लेता कब गिरा था